हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं खोखी सर्दी हफनी का जो दवा बना रहे हैं उसी के लिए क्रीम लाए हैं। जो देख रहे हैं ये दवा बहुत फ़ायदा करता है। ये रेसिपी बहुत फ़ायदामंद है जो बनाने जा रहे हैं। देखिए बगल में मिश्री है जो आदि है, छोहाड़ा का चूर भी रखे हैं। आदि भी 1 किलो लाए हैं, छोहाड़ा भी, मिश्री भी 1 किलो है और 1 किलो क्रीम लाए हैं जिसका है जो कि घी तैयार कर रहे हैं। ये सब जो देख रहे हैं ज़्यादा खांसते खांसते परेशान रहते हैं, उनके लिए ये बहुत फ़ायदामंद है। ज़्यादा कमजोरी हो जाता है, सर्दी से भी छुटकारा एकदम जड़ से होगा सही। खांसी हफनी खोखी जितना भी परेशान रहते हैं, रात को जब रात दिन खांसना स्टार्ट करते हैं वो उसका है जो कि सही करेगा। इसी का है जो कि रेसिपी बना रहे हैं। जो देखिए वीडियो में हमें भी ज़रूरत है इसलिए बना रहे हैं। और ऐसा नहीं कि इतना पैसा खर्च कर के वीडियो के बनाने के लिए इतना मटेरियल ला करके 1 किलो के बनाते। पहले समय में 20 साल पहले हमारे माँ ने भी बना के दी थी, तो हमें जानकारी था, हमें ज़रूरत पड़ गया इसलिए मैं बना रहा हूँ। देखिए कि आदि को पहले मैं भूंज रहा हूँ। आदि और है कि छोहाड़ा को मिला करके भूंज दूँगा और इसमें पानी डाल करके जितना गलने का हिसाब से या अंदाज अनुमान से जो आधा किलो एक आधा लीटर या 1 लीटर है जो पानी इसमें डाल देंगे और इसको झाँक करके गलाएंगे। गल जाएगा तो जैसा ज़रूरत पड़ेगा वैसा है पानी फिर डाल देंगे। देखिए क्या डाल रहे हैं सिझाने के लिए, जैसे आदि सिझाना है और जो छोहाड़ा जो कुछ काज कर रहता है डाल उसको है जो कि बारीकी में मिलाने के लिए, इसलिए कि घी का मात्रा बहुत कम है। घी इसमें ज़्यादा रहना चाहिए लेकिन कम निकला तो भी इससे बना रहे हैं और काम हो जाएगा। इससे हमारा रोग जो खांसी या जो हफनी है, खोखी है, जो रात भर परेशान रहता हूँ वो सही हो जाएगा। मिश्री है जो कि देख रहे हैं डाल रहे हैं। मिश्री का तासीर ठंडा नहीं होता, तासीर गर्म होता है, इसलिए ढेलवा मिश्री को डाला जाता है। एगो छोटा मिश्री रहता है, ये गोल गोल रहता है। इसमें अब है जो कि आता है धागा वाला, ढेलवा मिश्री कहते हैं दुकानदार, वही मिश्री डाला हुआ है। अब देखिए कि है जो रेसिपी ये है जो कि दवा मान के चलिए कि ये दवा है जो कि तैयार होने वाला है, हो रहा है। देखिए घी डाले हैं तो घी का ऊपर है जो कि बुलबुला छोड़ने लगा, घी ऊपर आने लगा, तो समझिए कि ये है जो कि तैयार हो गया है। और बहुत मेहनत से बना रहे हैं इसको, है जो कि लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें कि हर घर के बना करके खाएं ज़रूरत के हिसाब से। बरसात और ठंडा आ रहा है, देख रहे हैं कितना अच्छा लग रहा है, बन गया। देख रहे हैं तैयार हो गया है। इसको केन में रख रहे हैं। देखिए थोड़ा थोड़ा करके लड्डू के हिसाब से खाना है, 2 से 3 टाइम, ज़्यादा है तो 3 टाइम खाइएगा। और देखिए वीडियो के बनाने में बहुत मेहनत लगा है। आप लोग उसी का ध्यान में रखते हुए ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने परिवार ही लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब करें। सही लगे तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।